हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कल्पना। स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ कचौरी मावा गुजिया। इसको बनाना बहुत ही आसान है, टेस्ट में बहुत अच्छी होती है। गुजिया का डो लगाने के लिए हमने 2 कप मैदा ली है, 3 टेबल स्पून घी, आधा ग्लास पानी। स्टफिंग बनाने के लिए हमने यहाँ 100 ग्राम मावा लिया है, 1.5 कप शक्कर का बूरा। इसकी वीडियो आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं। कटे हुए बादाम, कटे हुए काजू, किशमिश, इलायची पाउडर। अब हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम डो लगा करके तैयार कर लेते हैं। मैदा में हम घी डाल देंगे, 3 टेबल स्पून घी है। घी को हम इसमें मिक्स कर देंगे। घी को हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका सख्त डो लगा करके तैयार कर लेंगे। हमने यहाँ सख्त डो लगा करके तैयार कर लिया है। अब हम इसको कवर करके 10 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे हमारा डो अच्छे से सेट हो जाए। जब तक हमारा डो सेट होता है तब तक हम कचौरी के लिए स्टफिंग बना करके तैयार कर लेते हैं। यहाँ हमने पैन में 2 टेबल स्पून घी डाल दिया है। अब हम इसमें मावा डाल देंगे। इसको हम मिक्स कर लेंगे। मावे को हम मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए 5 मिनट तक भूनेंगे, या फिर इसे हम जब तक भूनेंगे जब तक मावे का कलर हल्का ब्राउन ना हो जाए। पाँच मिनट हो गए हैं, मावा भी भून करके तैयार है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे, मावे को हम ठंडा होने देंगे। मावा अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम स्टफिंग बना करके तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले हम एक बोल में मावा डाल देंगे। इलायची पाउडर डाल देंगे, बादाम, किशमिश, काजू, शक्कर का बूरा भी डाल देंगे हम इसमें। अब हम इन सबको मिक्स कर लेंगे। शक्कर के बूरे को मावे में तभी मिक्स करेंगे जब मावा अच्छे से ठंडा हो जाए। अगर हमारा मावा हल्का सा भी गर्म होगा तो इसमें चीनी मेल्ट हो जाएगी और स्टफिंग अच्छी नहीं बन पाएगी। इसलिए आप चीनी को तभी मिक्स करें जब मावा अच्छे से ठंडा हो जाए। आप शक्कर के बूरे की जगह पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं इसमें। सब चीजों को हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है। स्टफिंग भी बन करके तैयार है। अब हम गुजिया बना लेते हैं। 10 मिनट हो गए हैं। अब हम चेक कर लेते हैं। डो भी अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयां बना लेते हैं। इस तरह से हम इसकी छोटी छोटी लोइयां बना लेंगे। हम लोइयों को लेके गोल गोल कर लेंगे। इस तरह से हम यहाँ सारी लोइयों को गोल कर लेंगे। सारी लोइयां बना करके तैयार कर लिए। अब हम गुजिया बनाते हैं। कचौरी का शेप देने के लिए हमने यहाँ इस तरीके का साँचा लिया है। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। अब हम बनाना शुरू करते हैं। एक लोई ले लेंगे, इसको हम बेल लेंगे। इसकी शीट को हम पतला बनाएंगे। हमने यहाँ शीट बना करके तैयार कर लिए। अब हम इसको कचौरी के साँचे पे डाल देंगे। इस तरह से हम इसको कचौरी के साँचे पे डाल देंगे। अब हम इसमें स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग को हम यहाँ बीच में डालेंगे, इस तरह से। अब हम इसकी किनारों पे पानी लगा देंगे, जिससे इसके मुंह अच्छे से चिपक जाए और फ्राई करते वक्त खुले ना। अब हम इसको बंद कर देंगे। इसको हम हल्का सा प्रेस करेंगे।
इस तरह से। और इसकी जो एक्स्ट्रा मैदा है इसको हम निकाल देंगे। अब हम इसको खोल लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी कचौरी गुजिया बनी है। इसी तरह से हम यहाँ सारी गुजिया बना करके तैयार कर लेंगे। मैं आपको एक गुजिया और बना के बताती हूँ। एक लोई लेंगे, इसको हम बेल लेंगे। शीट को हमने सांचे पे डाल दी है। अब हम इसमें स्टफिंग डाल देंगे। इसकी किनार पे पानी लगा देंगे। इसको बंद करके हल्का सा प्रेस करेंगे और इसकी एक्स्ट्रा जो मैदा है इसे हम निकाल लेंगे। अब हम इसको खोल लेंगे। दूसरी गुजिया भी हमारी बनकर के तैयार है, इसे भी हम निकाल लेंगे। इसी तरह से हम यहाँ सारी गुजिया बना करके तैयार कर लेंगे। यहाँ मैंने सारी कचौरी गुजिया बना करके तैयार कर लिए। अब हम इनको डीप फ्राई करेंगे। हमने यहाँ ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक एक करके कचौरी गुजिया डाल देंगे। ऐसे करके हम यहाँ सारी गुजिया डाल देंगे। आप इन्हें तेल की जगह घी में भी फ्राई कर सकते हैं। इन्हें हम 5 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। अब हम इन्हें पलट देंगे। एक साइड से हल्के से क्रिस्पी हो गया है। पाँच मिनट हो गए हैं। कचौरियाँ भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब हम इनको निकाल के इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं। बहुत ही क्रिस्पी व टेस्टी मावा कचौरी गुजिया बनकर के तैयार हुए हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, बाय बाय। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।